नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर पीके साहा है। आज हम आपको शॉक एंड स्ट्रोक के बारे में डिफरेंस बताएंगे। देखिए, शॉक में क्या होता है कि आपका जो बॉडी का जो है ना हर टिश्यू के पास ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाता है, ठीक। इसका बहुत सा कारण हो जाता है, ठीक। अगर ये मेनली देखिएगा तो आपका जो है कार्डियोजेनिक शॉक होता है, आपका क्या हो गया हाइपोवोलेमिक शॉक हो गया, आपका डिस्ट्रीब्यूटिव शॉक हो गया, ऑब्स्ट्रक्टिव शॉक हो गया, ठीक ठीक। इसके बाद जो है आपका न्यूरोलॉजिक सेप्टिक शॉक, एनाफाइलेटिक शॉक, ये सब होता है। और सेम इसी के जैसा होता है स्ट्रोक। लेकिन स्ट्रोक में क्या होता है कि आपका ये ब्रेन में जो है ना ब्लड का नहीं पहुंच पाता है प्रॉपर, ठीक। वहाँ भी ऑक्सीजन का ही कमी होगा, बहुत नहीं ब्लड पहुंच पाएगा तो, ठीक। और उसमें क्या होता है कि इसका होने का रीज़न होता है कि या तो ब्लड वेसल में क्या है ब्रेन के, वहाँ पे कुछ प्लग जम गया या वो फट चुका है, ठीक। इसमें भी होता है, जैसे उधर हेमरेजिक शॉक हो गया, इसे टाइप से हेमरेजिक स्ट्रोक हो गया, ठीक। तो वहाँ भी आपको क्या होता है, स्ट्रोक में आपका नर्व डैमेज करने लगता है।